ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। राम नाम ललाम जिसका सर्व मंगल धाम है, प्रथम उस सर्वेश्वर को दास का परिणाम है। आइए भक्तों, श्री रामायण में प्रवेश करते हुए प्रभु के चरणों में ध्यान लगाते हैं। विश्राम के अंतिम दोहे से शुरू करते हैं। बोलिए राजा रामचंद्र महाराज की जय। लक्ष्मण तुरत बुलाए पुरजन विप्र समाज, राजुदीन सुग्रीव कहें अंगद कह जुबराज। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। भक्तों, गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं, लक्ष्मण जी ने तुरंत ही सब नगर निवासियों को और ब्राह्मणों के समाज को बुला लिया और उनके सामने सुग्रीव को राज्य और अंगद को युवराज का पद दिया। उमा राम समहित जग माही, गुरु पितु मातु बंधु प्रभु नाही। सुर नर मुनि सबके यह रीति, स्वार्थ लागी करहि सब प्रीति। श्री शिव जी कहते हैं, हे पार्वती, जगत में श्री राम जी के समान हित करने वाला गुरु पिता माता बंधु और स्वामी कोई नहीं है। देवता मनुष्य और मुनि सबकी यह रीति है कि स्वार्थ के लिए ही सब प्रीति करते हैं। बाली त्रास व्याकुल दिन राति, तन बहु बरन चिंता जर छाती। सोई सुग्रीव कीन कपिराओ, अति कृपाल रघुवीर सुभाव। जो सुग्रीव दिन रात बाली के भय से व्याकुल रहता था, जिसके शरीर में बहुत से घाव हो गए थे और जिसकी छाती चिंता के मारे जला करती थी, उसी सुग्रीव को उन्होंने वानरों का राजा बना दिया। श्री रामचंद्र जी का स्वभाव अत्यंत ही कृपालु है। जानत हूँ अस प्रभु परिहरहि, काहे न विपत्ति जाल नर परहि। उन्हीं सुग्रीव वही लीन बोलाई, बहु प्रकार नृप नीति सिखाई। जो लोग जानते हुए भी ऐसे प्रभु को त्याग देते हैं, वे क्यों न विपत्ति के जाल में फंसेंगे। फिर श्री राम जी ने सुग्रीव को बुला लिया और बहुत प्रकार से उन्हें राजनीति की शिक्षा दी। कह प्रभु सुनु सुग्रीव हरीसा, पुर न जाऊं 10 चारि बरीसा। गत ग्रीष्म बरसा ऋतु आई, रही हूँ निकट शैल पर छाई। श्री राम कहने लगे, हे वानरपति सुग्रीव, मेरी बात को ध्यान से सुनो। मैं 14 वर्ष तक गांव बस्ती में नहीं जाऊंगा। ग्रीष्म ऋतु बीतकर वर्षा ऋतु आ गई है, अतः मैं यहाँ पास ही के पर्वत पर टिका रहूंगा। अंगद सहित करूं तुम राजू, संतत हृदय धरे मम काजू। जब सुग्रीव भवन फिर आए, रामू पर बरसन गिरि पर छाए। तुम अंगद सहित राज्य करो, मेरे काम का हृदय में सदा ध्यान रखना। तदंतर जब सुग्रीव जी घर लौट आए, तब श्री राम जी परवर्षण पर्वत पर जा टिके। श्री राम जय जय राम दोहा। प्रथम ही देवन गिरी गुहा, राखेहु रुचिर बनाई। राम कृपा निधि कछु दिन, बास कर हिंगे आई। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। देवताओं ने पहले से ही उस पर्वत की एक गुफा को अत्यंत ही सुंदर बना रखा था। उन्होंने सोच रखा था कि कृपा की खान श्री राम जी कुछ दिन यहाँ आकर निवास करेंगे। सुंदर बन कुसुमित अति शोभा, गुंजप मधुप निकर मधुलोभा। कंद मूल फल पत्र सुहाए, भय बहुत जब ते प्रभु आए। सुंदर वन फूला हुआ अत्यंत सुशोभित महसूस होता है। प्रभु के लोभ से
भौरों के समूह गुंजार कर रहे हैं। जब से प्रभु आए हैं तब से वन में सुंदर कंद मूल फल और पत्तों की बहुतायत हो गई है। देखी मनोहर शैल अनूपा, रहे तह अनुज सहित सुरभूपा। मधुकर खग मृग तनुधरी देवा, करहि सिद्ध मुनि प्रभु कै सेवा। मनोहर और सुंदर पर्वत को देखकर देवताओं के सम्राट श्री राम जी छोटे भाई लक्ष्मण जी सहित वहां रह गए। देवता सिद्ध और मुनि भौरों, पक्षियों और पशुओं के शरीर धारण करके प्रभु की सेवा करने लगे। मंगल रूप भयउ बन तब ते, कीन निवास रमापति जब ते। फटिक शिला अति शुभ सुहाई, सुख आसीन तहाँ दो भाई। जब से रमापति श्री राम जी ने वहां पर निवास किया है तब से वन अत्यंत ही मंगल स्वरूप हो गया है। सुंदर स्फटिक मणि की एक अत्यंत उज्जवल शिला है, उस पर दोनों भाई सुख पूर्वक विराजमान है। कहत अनुज सन कथा अनेका, भक्ति बिरति न प्रणीति विवेका। वर्षा काल मेघ नभ छाए, गर्जत लागत परम सुहाए। श्री राम जी छोटे भाई लक्ष्मण जी से भक्ति, वैराग्य, राजनीति और ज्ञान की अनेकों कथाएं कहते हैं। वर्षा काल में आकाश में छाए हुए बादल गरजते हुए बहुत ही सुहावने लगते हैं। श्री राम जय जय राम दोहा। लक्ष्मण देखू मोर गन, नाचत बारिद पेखी। ग्रही बिरती हरत हरस जस, विष्णु भगत कहूँ देखी। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। श्री राम जी कहने लगे, हे प्रिय लक्ष्मण, देखो मोरों के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं। जैसे वैराग्य में अनुरक्त गृहस्थ किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। घन घमंड नभ गर्जत घोरा, प्रियाहीन डरपत मन मोरा। दामिनी दमक रहे न घन माही, खल कै प्रीति जथा थिर नाही। आकाश में बादल घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रीति शिथिर नहीं रहती। बरसहि जलद भूमि नियराय, जथा नवहि बुध विद्या पाए। बूंद अगात सही गिर कैसे, खल के वचन संत सह जैसे। बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतरकर बरस रहे हैं। जैसे विद्या को पाकर विद्वान नम हो जाते हैं। बूंदों की चोट पर्वत सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचन संत सहते हैं। क्षुद्र नदी भरी चली तो राई, जस थोरे हूँ धन खल इतराई। भूमि परत बाड़ा भर पानी, जनु जी वही माया लपटानी। छोटी नदियां भरकर किनारों को तुड़ाती हुई चल रही हैं। जैसे थोड़े धन से ही दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गंदला हो जाता है, जैसे शुद्ध जीव के माया से लिपट गई हो। समटी समटी जल भर ही तलावा, जिमि सद्गुण सज्जन पही आवा। श्रीता जल जल निधि महु जाई, होई अचल जिमि जीव हरि पाई। जल एकत्र होकर तालाब में भर रहा है, जैसे सद्गुण सज्जन के पास चले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही शिथिर हो जाता है, जैसे जीव श्री हरि को पाकर आवागमन से मुक्त हो जाता है। श्री राम जय जय राम दोहा। हरित भूमि तृण संकुल, समुझि पर ही नहीं पंथ। जिमि पाखंड बाधते, गुप्त होई सद ग्रंथ। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई है।
जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते। जैसे पाखंड मत के प्रचार से सद्ग्रंथ गुप्त लुप्त हो जाते हैं। श्री राम जय जय राम। भक्तों, आज का विश्राम यही लेते हैं। जप ले बंदे शाम सवेरे एक माला हरि नाम की, जिस माला में राम नहीं वो माला है किस काम की। बोलो राम राम राम, बोलो राम राम राम। बोलिए राजा रामचंद्र महाराज की जय।